ये सर हमारे पास आए हैं वीडियो देख करके हमारी फेसबुक पे। तो सर की गाड़ी है पोलो, इसमें ना आवाज़ आ रही थी ब्रेक लगाने पे और स्टार्ट करने पे बंद करने पे एक आवाज़ आ रही थी, जिसकी मैं वीडियो आपको डालूंगा इसमें एडिट करके। बाकी ये सर का आप रिव्यू देखें। नहीं, माशाल्लाह हम बहुत जगह देख के आए थे, लेकिन माशाल्लाह इन्हें बहुत अच्छा काम करा है। और जेन्युइन पैसे भी जेन्युइन लेते हैं, वो काम भी अच्छा करते हैं। आपका वो जो हमने सामान जो डाला है, मतलब जो रिपेयर किया हुआ है, वो नया कितने का था? नया 1700 रुपये का आ रहा था वो। लेकिन हमने उसको रिपेयर कर दिया और रिपेयरिंग की वीडियो भी हम आपको उसमें दिखा देंगे। जी, हमने रिपेयर भी कर दिया, अच्छे से कर दिया माशाल्लाह, गाड़ी कहाँ अच्छी से चल आए रही आप? है। मैं भोपाल शाहीनाबाद से आया हूँ। शाहजहानाबाद से मेरी वीडियो देख के आए। जी जी, आपकी वीडियो देख के आया हूँ। ठीक है। ये है पोलो का नीचे वाला इंजन फाउंडेशन। इसकी रबड़ दब गई थी तो इसमें काफ़ी लोग क्या चेंज कर देते हैं, लेकिन इस पे हमने हल्का सा ग्लाइंडर से ये कट करके लगाया है। ये देख सकते हैं आप, दोनों साइड ये कटिंग किया है इसको ग्लाइंडर से घिस के। फिर उसके बाद इसको लगाएंगे। ये चेच इस पे लगा रहता है, ये इसमें निशान आ रहा है ना, ये दिख रहा है, ये इस पे टच हो रहा था तो उसको ग्लाइंडर से घिस के इस पे लगाया है। ये ऊपर भी निशान आ रहा है। ये इसकी ग्लाइंडर से कटिंग की है, दोनों साइड थोड़ा थोड़ा घिस के फिर उसके बाद लगाया है इसको। तो ये आवाज़ जो आ रही थी वो आवाज़ बंद हो गई। ये फिटिंग करते हुए भी ये नीचे चेचिस पे और गियर बॉक्स पे लगा हुआ रहता है नीचे वाला इंजन फाउंडेशन। इसके बाद ये आवाज़ बंद हो गई गाड़ी में।